पाकिस्तान छोड़ने के बाद से ही जो हमारे पाकिस्तानी ट्रेडिशनल जितने भी खाने हैं ना उनसे हमें ज़्यादा लगाव महसूस होने लग गया है क्योंकि यहाँ पे इतने फूड वाइटी है इटालियन चाइनीज़ इसके अलावा कैनेडियन फूड वो भी बहुत मजे के हैं ये सब इनके अपनी अपनी जगह पे भी सब बेहतरीन है लेकिन फिर हमें अपने वो पाकिस्तानी जो ट्रेडिशनल खाने हैं वो याद आते हैं पर कभी कभी पुराने वक्त को याद करने के लिए हम इन पर मेहनत कर लेते हैं जहाँ तक फूड की बात है जो पाकिस्तानी फूड है वो यहाँ पे भी बहुत सारे कैनेडियन ऐसे हैं जो खाते हैं उन्होंने खाया भी है उनको बहुत अच्छा भी लगता है और वो इसकी बहुत तारीफ भी करते हैं सेम एस कैनेडियन फूड भी बहुत मज़े का होता है और सबसे ज़्यादा अच्छी बात यह है कि वो आ, सेहत से भरपूर होता है न्यूट्रिशन से वैसे मैं सोचती हूँ मेरा जतीी ख्याल है कि अगर खानों को नंबर दिए जाए ना तो जो सेहत के हवाले से खाने होते हैं जिनसे सेहत बेहतरीन रहती है सेहत को वो आ, मतलब सेहतमंद रखते हैं आ, वो अगर पाकिस्तानी और कैनेडियन फूड दोनों में से चूज़ किया जाए तो सेहत के हवाले से कैनेडियन फूड जो है वो अच्छे होते हैं और अगर जायके को चुना जाए तो फिर जायके पर पहले नंबर पर पाकिस्तानी फूड आता है तो सोच लें हम लोग सेहत की बजाय जायके को अहमियत देते हैं जैसे मैंने अपना अच्छा वाला खाना बना के उसके बाद ये फिर ज़रदा और ये साथ में गोश्त वगैरह जो देगी स्टाइल में है आलू गोश्त ये भी बना लिया है ये सब बहुत मज़े का था सबने बहुत तारीफ़ की और ये वाकई बेहतरीन बना ये थी जी मेरी आज की वीडियो आप बताएं आपको कौन सा वाला खाना पसंद होता है और इस वीडियो को लाइक कर दें अपना बहुत सा ख्याल रखेगा मिलेंगे हम अगली किसी वीडियो में तब तक के लिए हाफिज़